गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, दिस इज आलोक साकिया। टुडे वी विल लर्न चैप्टर 2, इंटरनेट सर्विसेज एंड मोबाइल टेक्नोलॉजीज। सो इन दिस चैप्टर वी विल लर्न अबाउट इंटरनेट सर्विसेज। सो व्हाट आर द सर्विसेज वी कैन गेट विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट। सो ऑब्जेक्टिव ऑफ दिस चैप्टर इज इंट्रोडक्शन, इंफॉर्मेशन रिट्रीवल, ईमेल अकाउंट्स एंड एड्रेस, ईमेल प्राइमर, सर्च इंजन्स, फाइंडिंग इंफॉर्मेशन यूजिंग ए सर्च इंजन, हाउ सर्च इंजन वर्क, सम सर्चिंग टिप्स, फाइंडिंग पीपल ऑन द नेट, FTP प्रोटोकॉल, डाउनलोडिंग एंड अपलोडिंग फाइल्स फ्रॉम द रिमोट साइट, रिमोट लॉगिन एंड फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। These are the topics that we will read in this chapter. So, first topic is introduction. What is internet services? The services provided by the internet used to interaction, business, marketing, downloading files, sending data, etc. Various internet services are electronic mail, World Wide Web, file transfer protocol, chat rooms, mailing lists, instant messaging, chat and news groups. These are the internet services. Basically, what is the meaning of internet services? Internet service ka meaning hota hai ki internet ki help se hum kaun kaun si services use karte hain. So there are 4 types of internet services. First one is communication services. Second one is information retrieval services. थर्ड वन इज वेब सर्विसेज एंड फोर्थ वन इज वर्ल्ड वाइड वेब। कम्युनिकेशन सर्विसेज मीन्स वी कैन कम्युनिकेट विद वन पर्सन और मोर पर्सन यूजिंग द इंटरनेट। इंफॉर्मेशन रिट्रीवल सर्विसेज मीन्स वी कैन रिट्रीव द इंफॉर्मेशन और वी कैन गेट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द सर्वर विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट। वेब सर्विसेज वी कैन सर्च द वेबसाइट्स यूजिंग द इंटरनेट and World Wide Web. As you know that World Wide Web is the collection of websites. So we can search any keywords, website or anything else that is exist across the globe. So World Wide Web helps us to find the exact keyword. Now information retrieval. So what are the techniques to retrieve the information? Several information retrieval services offering easy access to information present on the internet. First one is file transfer protocol. It uses the enables to user transfer files. Means we can transfer our files from one computer to another computer with the help of internet or without using internet. For example, we want to transfer our file one computer to another computer without using internet. So one necessary condition is that all the computers should be connected through LAN, local area network. If all the computers connected using LAN, then we can easily share our files from one computer to another computer. अगर हम बात करते हैं without internet or using internet, हम अपनी files कैसे transfer करेंगे? So we can use emails or any other medium to send our files using internet. नेक्स्ट वन आर्ची, इट्स अपडेटेड डेटाबेस ऑफ पब्लिक FTP साइट्स एंड देयर कंटेंट। इट हेल्प्स टू सर्च ए फाइल बाय इट्स नेम। आर्ची इज ए मेथड दैट हेल्प्स अस टू फाइंड द कीवर्ड्स और फाइल दैट वी सर्च ऑन द इंटरनेट। गोफर, यूज्ड टू सर्च रिट्रीव एंड डिस्प्ले डॉक्यूमेंट और रिमोट साइट्स। Now email means electronic mail. So what is email? An email is a digital message sent electronically from one computer to one or more computer using internet. Email एक ऐसा प्रोसेस जिसके थ्रू हम एक मैसेज को एक या एक से अधिक लोगों को एक साथ फ्री ऑफ कॉस्ट इंटरनेट का यूज करके सेंड कर सकते हैं। So as you can see in the picture, there is one email server and
IMAP protocol. So we can use a smartphone, desktop, tablet, desktop PC. We can use anything to send our emails, and receiver will also use all these things to receive our emails. When we will send our email, it will go to the email server. After that, it will pass to the next person or receiver's computer. Email account and address. जैसा कि आप जानते हैं, अगर हम ईमेल यूज करना चाहें तो उसके लिए ईमेल अकाउंट बहुत ही जरूरी है, क्योंकि बिना ईमेल अकाउंट के हम कुछ भी नहीं कर सकते. सो एन ईमेल अकाउंट एक्ट्स एज अ वर्चुअल एड्रेस फॉर ईमेल मैसेजेस. इट प्रोवाइडेड टू यू बाय योर ईमेल अकाउंट प्रोवाइडर इन मोस्ट ऑफ केसेस योर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर एंड कंटेन्स इन्फॉर्मेशन अबाउट यूजर नेम, ईमेल अकाउंट प्रोवाइडर, पासवर्ड एंड ईमेल सेटिंग्स. In the first line, you can see an email account acts as a virtual address for a email message. For example, if I want to send some data on your computer, then we need virtual address. Virtual address means, for example, अगर हम आपके घर पे कोई parcel send करना चाहते हैं, तो हमें आपके घर का address पता होना चाहिए. In the same way, अगर हम आपकी कोई भी data email करना चाहते हैं, तो उसी तरह से आपके email address में पता होना चाहिए. और इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स आर द कंपनीज दो आर प्रोवाइडिंग द सर्विस ऑफ ईमेल्स. फॉर एग्जाम्पल, gmail.com, rediffmail.com, hotmail.com, yahoo.com, these all are the सर्विस प्रोवाइडर्स और ईमेल सर्विस प्रोवाइडर्स. एन ईमेल एड्रेस आइडेंटिफाइज एन ईमेल बॉक्स टू विच ईमेल मैसेज आर डिलीवर्ड. You can find the domain in any email address after and at the red sign. The email address for the Alok Kumar, for example, is alokkumar@gmail.com. So Alok Kumar is the username, that is unique username, and @ is a symbol, and gmail.com is a domain name. Or we can say that Gmail is a ISP, internet service provider, that is used to provide the services of email. Now, email accounts and address. The ending of the domain tells you by type it is .com. आज आपने जैसे कि सभी वेबसाइट्स में देखा, किसी में .com लगा होता है, किसी में .gov होता है, किसी में .org होता है, किसी में .edu. तो बात क्या आप जानते हैं सबका मीनिंग क्या होता है? .com means होता है commercial, .gov means government, .org means organization, .edu means educational websites. .in means India. Now email primer. To start sending and receiving emails, you must have an email accounts. Email primer means, अगर हम email account start करना चाहते हैं, email send करना चाहते हैं, what are the things required that we have? So first one is email accounts. Second, you can have either a web-based online email account. Third, you can create your web-based email accounts. So second point, आप समझ सकते हैं कि आपके पास एक web-based online email account होना compulsory है. किसी भी ISP पे आप बना सकते हैं या यूज कर सकते हैं. You can create your web-based email account. So we have some ISP here. www.hotmail.com, gmail.com, rediffmail.com, yahoo.com. So these are the ISPs, or we can say internet service providers. They provides the services of email free of cost. Now create web-based email account. First step is get connected to internet. Second, open web browser such as Chrome, Internet Explorer, etc. Third, type the ISP name, that is yahoo.com, gmail.com, rediffmail.com or hotmail.com in the address bar of the web browser. Next, click on the create account option. Fill the registration form. Then your account successfully created. So you can see the registration forms looks like that. First one is, first one is you can see that
This is Yahoo email account. You can create a Yahoo email address by filling this form. If you want to create your email on Rediff mail accounts, then you can use Rediff mail. Then it looks like that. Sign in to email account. अगर आप ईमेल अकाउंट में साइन इन आप अकाउंट क्रिएट कर चुके हैं, आप लॉग इन करना चाहते हैं, तो किस तरह से करेंगे? तो स्टेप वन इज टाइप द एसपी एड्रेस दैट इज yahoo.com इन द वेब ब्राउजर. देन क्लिक ऑन द साइन इन ऑप्शन. एंटर योर ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड. क्लिक ऑन द लॉग इन बटन. योर ईमेल विल बी ओपन. सो यू कैन सी द फॉलोइंग इमेजेस और पिक्चर्स. फर्स्ट वन इज यूजिंग फॉर साइन इन. हियर यू विल enter your email ID. In the second, as you can see that I entered my email ID alok sakya 123. After that it will ask for passwords. When you will enter the password, then click on the next button, then your account will be open. Next, components of an email. First one is sender. Who is sender? Who sends the email. Second one is receiver. To Who receives the email? कि ईमेल रिसीव कौन कर रहा है. थर्ड वन सीसी. सीसी मीन्स कार्बन कॉपी. इट यूजेस सीसी व्हेन यू वांट टू कॉपी अदर्स पब्लिशली मीन्स. एंड थर्ड लास्ट वन इज बीसीसी. बीसीसी व्हेन यू वांट टू कॉपी अदर्स प्राइवेटली. एनी रिसिपिएंट्स ऑन द बीसीसी लाइन अप इन ईमेल आर नॉट विजिबल टू अदर्स ऑन द ईमेल. सो इसका यूज क्या होता है? फ्रॉम मीन्स हम. और हम कोई मेल सेंड करना चाहते हैं तो हम अपना ईमेल एड्रेस फ्रॉम में लिखते हैं. जिसको हम सेंड करना चाहते हैं उसका एड्रेस टू में लिखते हैं. सीसी एंड बीसीसी आर यूज फॉर डिफरेंस ओनली. और आप सीसी में किसी का ईमेल एड्रेस लिखते हैं तो जो भी जिसके पास भी आप ईमेल अपना सेंड करना वो देख सकता है कि उसकी ईमेल और किसके पास गई है, कौन कौन रेफरेंस में है. और आप बीसीसी में, बीसी मीन्स ब्लाइंड कार्बन कॉपी, और आप बीसीसी में अपना एड्रेस लिखते हैं तो आप रेफरेंस में सभी की मेल्स चेक कर सकते हैं, लेकिन किसी को भी पता नहीं चलेगा कि बीसीसी में आपने किस किस का एड्रेस लिखा है. एड्रेस मीन्स ईमेल एड्रेस, किसको आपने रेफरेंस में लिया है. मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज सब्जेक्ट. सब्जेक्ट ऑफ द ईमेल. आप जो भी ईमेल लिख रहे हैं वो किस टॉपिक से रिलेटेड है, उसका सब्जेक्ट क्या है. एंड बॉडी. इन दिस सेक्शन यू विल राइट योर कंप्लीट मैसेज. आफ्टर कंप्लीटिंग ऑल द हेडिंग्स यू विल गो इनसाइड द बॉडी टैग. Body part. Here you will write your complete message, whatever description you want to give, or what are the message you want to pass. This is your first page after opening the email. So you can see here from में हमारा address हो रहा है. To यहाँ पे हम receiver का address देखेंगे CC में and BCC में. यहाँ पे हम रेफरेंस ईमेल आईडी लिख देंगे जिनको हम रेफरेंस में रखना चाहते हैं. सब्जेक्ट में सब्जेक्ट लिखेंगे और ये वाइट एरिया आप देख रही, दिस इज कॉल्ड बॉडी. यहाँ पर आप सभी मैसेज लिख सकते हैं. इन द लेफ्ट साइड यू कैन सी कंपोज. इफ यू वांट टू क्रिएट ए न्यू मेल देन यू विल क्लिक ऑन द कंपोज. व्हेन यू विल क्लिक ऑन द कंपोज ऑप्शन देन दिस स्क्रीन विल बी ओपन. आफ्टर राइटिंग ऑल द मैसेजेस व्हेन यू विल क्लिक ऑन द सेंड बटन देन योर मेल विल बी सेंड. Unread, then you can check all the unread messages. Start message means priority basis. If you want to highlight a message on the priority basis, then you can make a star on that mail or message. Drafts, if you are writing any message due to some reason you are not able to send that message, then that time it will be saved in your draft folder. Sent, here you can check your all the sent messages. Now search engine. तो most popular search engine are Google and Yahoo. So what is a search engine or what is the use of search engine? Search engine is a service that allows internet users to search for content via the World Wide Web. A user enters keyword or key phrase into a search engine and receives a list of web content results in the form of websites, images, videos or other online data. How search engine work? तो जो search engine ये काम किस तरह से करता है? So there are three steps. First one is web crawling. Web crawling searches the keyword on the web server and find out all the related keyword.
वेब क्रॉलिंग का मीनिंग होता है, जब भी हम गूगल सर्च बॉक्स में कुछ भी सर्च करते हैं तो जो भी हम कीवर्ड से रिलेटेड जो भी डेटा होता है वो हम वहां पे टाइप कर देते हैं और सर्च बटन पे क्लिक करते हैं। तो सर्च बटन पे क्लिक करते ही वेब क्रॉलिंग करता क्या है, हमारे वेब सर्वर पे उस कीवर्ड से रिलेटेड जितने भी वर्ड्स होते हैं, जितने भी वेबसाइट्स में वर्ड हमें मिलता है, ये उन सभी वेबसाइट को कलेक्ट करता है और सर्च करता है। सेकेंड पॉइंट इज इंडेक्सिंग। इंडेक्सिंग इज यूज टू इंडेक्स द सर्च वेब पेज फ्रॉम द वेब क्रॉलिंग। अब इंडेक्सिंग क्या करता है, जो भी हमने कीवर्ड सर्च किए हैं वो कीवर्ड जितनी भी वेबसाइट्स में मिले हैं हमें, उन सभी वेबसाइट्स को एक सीरियल में अरेंज कर देता है इंडेक्स वाइज। एंड लास्ट वन इज एल्गोरिथम। एल्गोरिथम अरेंज ऑल द वेब पेजेस अकॉर्डिंग टू प्रायोरिटी। तो एल्गोरिथम क्या करती है, एल्गोरिथम कुछ नहीं, एल्गोरिथम एक मेथड होता है जिसके थ्रू जितने भी ईमेल्स या वेब पेजेस हमारे इंडेक्स किए गए हैं, एक लिस्ट में क्रिएट लगाए गए हैं, ये उन सभी में से जो भी हमारी इंपॉर्टेंट मेल्स होती हैं, ये इंपॉर्टेंट वेब पेजेस होते हैं, इंपॉर्टेंट लिंक्स होते हैं, अकॉर्डिंग टू द प्रायोरिटी, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डेटा या सबसे मैचिंग डेटा उस कीवर्ड से रिलेटेड में कहां पे मिल रहा है, किस टाइप का डेटा हमने सर्च किया है, तो ये प्रायोरिटी बेसिस पे सभी पेजेस को अरेंज कर देता है। सो क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, जब भी हम इंटरनेट यूज करते हैं और कोई भी चीज सर्च करना चाहते हैं, कोई भी कीवर्ड सर्च करते हैं, चाहे आप मेल सेंड कर रहे हो तो वहां पे भी आपके क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर यूज होता है, आप इंटरनेट पे कोई चीज यूज कर रहे हैं या कोई कीवर्ड सर्च कर रहे हैं तो वहां पर भी आपका इंटरनेट सर्वर आर्किटेक्चर यूज होता है। तो आइए समझ लेते हैं इसको। सो यू कैन सी इन द इमेज दिस इज लैपटॉप, टैबलेट, डेस्कटॉप, सो यू कैन यूज एनी थिंग। व्हेन यू विल रिक्वेस्ट फॉर टू सर्च एनी कीवर्ड और एनी मैसेज देन यू कैन यूज योर क्लाइंट कंप्यूटर्स। क्लाइंट कंप्यूटर्स आल्सो गॉट यूजर्स कंप्यूटर, दैट इज अवर लैपटॉप, डेस्कटॉप एंड टैबलेट्स। व्हेन यू विल सेंड ए मैसेज यूजिंग योर क्लाइंट कंप्यूटर, इट गोज टू द इंटरनेट। यूजिंग द इंटरनेट विल रीच टू द सर्वर एंड द सर्वर इट विल परफॉर्म ऑल द प्रोसेसेस, वेब क्रॉलिंग, इंडेक्सिंग एंड एल्गोरिथम। आफ्टर दैट इट विल शो द रिजल्ट्स टू अवर डेस्कटॉप कंप्यूटर्स और क्लाइंट कंप्यूटर्स। नाउ फाइंडिंग पीपल ऑन द नेट, द इंटरनेट मेक्स इट इजी टू कनेक्ट विद ओल्ड फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स। फाइंडिंग पीपल ऑन द नेट मीन्स अगर हम डेली किसी अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से नहीं मिल पाते तो इंटरनेट के हेल्प से हम डेली बात कर सकते हैं, मिल सकते हैं, जो हमारे पास में रहते हैं, हमसे बहुत ज्यादा दूरी पे रहते हैं, किसी अदर दूसरी कंट्री में रहते हैं। सो हियर सम सोशल नेटवर्किंग साइट्स आर PIPL मीन्स पीपल सर्च, गूगल ग्रुप्स, PQ, फेसबुक, व्हाट्सएप, लिंक्डइन एंड मेनी मोर। सो दीज आर द पॉपुलर सर्च इंजन और सोशल नेटवर्किंग साइट्स। फेसबुक, व्हाट्सएप आप सभी लोग जानते हैं, किस तरह से हम व्हाट्सएप पे और फेसबुक पे सिंपल कॉल कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं, अपने मैसेज, टेक्स्ट, ऑडियो, वीडियो, इमेजेस कुछ भी सेंड कर सकते हैं और आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं। नाउ FTP, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। द फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल इज ए स्टैंडर्ड नेटवर्क प्रोटोकॉल यूज्ड फॉर द ट्रांसफर ऑफ कंप्यूटर फाइल्स बिटवीन ए क्लाइंट एंड ए सर्वर ऑन द कंप्यूटर नेटवर्क। तो जब भी हम किसी नेटवर्क में कोई फाइल ट्रांसफर करते हैं, इट मे बी LAN और WAN, तो वहां पर हमको FTP की रिक्वायरमेंट होती है। सो यू कैन चेक द फॉलोइंग फिगर, FTP client or client PC and FTP server. When you will create a connection, after creating a connection, you can transfer your files from one computer to another computer, or we can say from client computer to your server computer. And when you will search anything using your client computer, it will send the request to the FTP server. FTP server finds the file that you want to search. After that, it will come to the your client computer using the FTP. डेफिनेशन ऑफ डाउनलोडिंग एंड अपलोडिंग फाइल्स फ्रॉम रिमोट साइट्स इज एज फॉलोज। रिसीविंग डेटा फ्रॉम ए रिमोट सिस्टम इज रिफर्ड बाई डाउनलोड्स एंड केस ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क। जब भी हम किसी वेबसाइट से कोई डेटा डाउनलोड करते हैं, डेटा मीन्स कोई फाइल डाउनलोड करते हैं, इसमें भी वर्ड फाइल, PPT और एनी अदर फाइल, इट इज कॉल्ड डाउनलोडिंग और रिसीविंग डेटा। सेकेंड, अपलोडिंग रिफर्स टू द प्रोसेस ऑफ सेंडिंग ए लोकल फाइल टू ए रिमोट साइट। और जब इंटरनेट पर हम अपनी कोई फाइल सेंड करते हैं, इट इज कॉल्ड अपलोडिंग।
नेक्स्ट टॉपिक इज रिमोट लॉगिन। सो रिमोट लॉगिन क्या होता है? रिमोट लॉगिन मीन्स होता है अपने कंप्यूटर से किसी और के कंप्यूटर को यूज करना, एक्सेस करना। सो फर्स्ट पॉइंट इज ए क्लाइंट सर्वर मॉडल कैन क्रिएट ए मैकेनिज्म दैट अलाउज अ यूजर टू एस्टैब्लिश ए सेशन ऑन द रिमोट मशीन एंड द रन इट्स एप्लीकेशन। मीन्स हम अपने कंप्यूटर के थ्रू किसी और के कंप्यूटर को यूज करके उसके एप्लीकेशन को एक्सेस करना और उस पर अपना काम करना। दिस एप्लीकेशन इज नोन एज रिमोट लॉगिन। तो इस प्रोसेस को, इस एप्लीकेशन को रिमोट लॉगिन के नाम से जानते हैं। दिस कैन बी डन बाई क्लाइंट सर्वर एप्लीकेशन प्रोग्राम फॉर द डिजायर्ड सर्विस। टू रिमोट लॉगिन प्रोटोकॉल्स आर टेलनेट एंड SSH। टेलनेट मीन्स टेली कम्युनिकेशन नेटवर्क, SSH मीन्स सिक्योर सेल। तो हमारे पास दो प्रोटोकॉल है, टेलनेट एंड SSH, सिक्योर सेल। दीज प्रोटोकॉल्स आर यूज टू यूज द रिमोट लॉगिन। वी कैन एस्टेब्लिश रिमोट लॉगिन इन टू टू वेज। तो दो तरह से हम रिमोट लॉगिन कर सकते हैं। फर्स्ट वन, व्हेन वी आर कनेक्टेड इन टू ए लैन, टू क्रिएट रिमोट लॉगिन यूजिंग IP एड्रेस एंड इंटर लॉगिन ID एंड पासवर्ड ऑफ द रिमोट सिस्टम। मीन्स और हम सभी लोग नेटवर्क से कनेक्ट हैं। फॉर एग्जाम्पल लैन, अगर हमारी कंप्यूटर लैन में 40 कंप्यूटर्स हैं और वो सभी आपस में एक लैन के थ्रू आपस में कनेक्टेड है, तो हम अगर एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर का एक्सेस करना चाहें तो हमारे पास एक रिमोट लॉगिन का ऑप्शन होता है। रिमोट लॉगिन में जैसे हम किसी दूसरे कंप्यूटर का IP एड्रेस इनपुट करेंगे तो उसकी स्क्रीन हमारे सिस्टम पे आ जाएगी। जैसे उसकी स्क्रीन हमारे सिस्टम पे आती है तो उसके सिस्टम के ID और पासवर्ड का यूज करके उस सिस्टम को यूज कर सकते हैं। बस कंडीशन यहां पर है कि सभी सिस्टम ऑन होने चाहिए। एंड सेकेंड मेथड इज ग्लोबल नेटवर्क। ग्लोबल नेटवर्क मीन्स टू क्रिएट रिमोट लॉगिन यूज TeamViewer। TeamViewer इज एन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसका यूज हम कब करते हैं? जब हम किसी कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहते हैं। ग्लोबल मीन्स हम यहाँ पे हमें इंडिया में और इंडिया से हम अमेरिका का कोई कंप्यूटर यूज करना चाहते हैं, तो सबसे पहली चीज तो ये दोनों लोगों के कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सेस होना चाहिए। उसके बाद हम और जो हमारा फ्रेंड अमेरिका में है उसके कंप्यूटर में TeamViewer सॉफ्टवेयर यूज इंस्टॉल होना चाहिए। देन यू विल स्टार्ट TeamViewer एप्लीकेशन। देन यू विल गेट टू ऑप्शंस। फर्स्ट वन इज सेंडिंग एंड रिसीविंग। अगर आप सेंड करना चाहते हैं, अगर आप अपना कंप्यूटर किसी और से यूज करवाना चाहते हो तो आप सेंड करेंगे और दूसरा जो आपका फ्रेंड वो रिसीव करेगा। अगर आप उसका सिस्टम यूज करना चाहते हैं तो उससे बोलिए वो सेंड पे क्लिक करेगा और आप रिसीव पे क्लिक करेंगे। जैसे ही वो सेंड पे क्लिक करेगा उसके मोबाइल उसके सिस्टम में ऑटोमेटिक एक यूजर ID और पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। जैसे वो यूजर ID पासवर्ड आपके साथ शेयर करेगा और आप उस यूजर ID पासवर्ड के थ्रू लॉगिन करते हैं तो आप उसके सिस्टम में इनपुट हो जाएंगे। TeamViewer इज ए प्रोप्राइटरी सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन फॉर रिमोट कंट्रोल, डेस्कटॉप शेयरिंग, ऑनलाइन मीटिंग, वेब कॉन्फ्रेंस एंड फाइल ट्रांसफर बिटवीन कंप्यूटर्स। थैंक यू।